ये है TDP डिस्क का सेटअप बॉक्स है। उसका डिस्प्ले लाइट आ रहा है लेकिन उस टीवी पे नहीं चल रहा है, नो सिग्नल ही बता रहा है। उसका कौन सा प्रॉब्लम है, आपको उस किस तरह से रिपेयर किया जाता है, उसका क्या प्रॉब्लम है, उस डिटेल में आपको बताऊंगे। उसको हम अभी लाइट पे लगा कर देख रहा हूँ। यहाँ से देखो डिस्प्ले में लाइट जल रहा है लेकिन नो सिग्नल का प्रॉब्लम आ रहा है। यहाँ से ये जो डिटेच की फिजिक्स की जो सेटअप बॉक्स है उसको रिपेयर करना पूरा आसानी है। जो उसका नो सिग्नल का प्रॉब्लम आ रहा है, उसका एसएमपीएस को खोल के देखता हूँ। पहले तो उसका वोल्टेज को टेस्ट कर लेता हूँ, उसको खोलेगा। वोल्टेज प्रॉपर आ रहा है नहीं, उसको यहाँ प्लग को लगा देता हूँ। उसके बाद लाइट दे दिया हूँ। जो हमारा इधर उसको एक ग्राउंड पे कर देता हूँ। यह 5 वोल्ट का है। उसके बाद उसको टेस्ट करता हूँ। उसके ब्लैक प्रोब को ग्राउंड कर देता हूँ, रेड वाला भी। पहले 5 वोल्ट टेस्ट करके देखता हूँ। 4.8 आ रहा है, सही है। उसके बाद 24 वोल्ट का उसमें नहीं आ रहा है, 6-7 पास पॉइंट आ रहा है। उसके बाद 12 वोल्ट भी नहीं आ रहा है। उसके बाद 3.3 वोल्ट, उसका सही है 3.3 वोल्ट का। 12 और 24 वोल्ट का प्रॉब्लम है। उसका डाउट को पहले चेक करके देखता है। उसको मैं साइड पे कर देता हूँ। उसको साइड पे रख देता हूँ। ये जो दोनों डाउट है, ये डाउट है 24 वोल्ट का है और ये जो डाउट है 12 वोल्ट का है। 12 और 24 वोल्ट दोनों डाउट को रिमूव करके देखता हूँ सही हो रहा है या नहीं। उसके खोल लिया हूँ। उसका पहले उसका डाउट को टेस्ट कर लेता हूँ। उसको जो बजर की रैंक डाउट की रैंक पर रख दीजिए। वो जो है 12 वोल्ट का डाउट। कुछ रीडिंग नहीं आ रहा है, उल्टा पुल्टा भी करके देखते हैं, कुछ रीडिंग नहीं आ रहा है। यहाँ 24 वोल्ट का चेक करके देखता हूँ।
45 आ रहा है, 500 से ऊपर आना है, 500 से ऊपर आना चाहिए। ये दोनों डाउट ही खराब है। इसकी जगह मैं दूसरा डाउट लगा कर देखता हूँ प्रॉब्लम सॉल्व होगा कि नहीं। उसके बाद जो सिंबल है ना, कैथोड का सिंबल, इसको ऐसे ही लगाना है। देखो जो उधर का साइड पे वाइट है ना, ऐसे ही लगाना है, इसको उल्टा नहीं लगाना है और डाउट खराब हो जाएगा उल्टा लगाने से। इसके बाद मैं डाउट लगा देता हूँ। उसके बाद दूसरा डाउट लगा दूँ। दो डाउट लगा दिया हूँ, उसके बाद सोल्डिंग कर लेता हूँ उसको। उसके बाद दो डाउट लगा दिया हूँ, उसको बाद टेस्ट करके देखता हूँ सही वोल्टेज आ रहा है नहीं। उस मीटर को 200 रख पे रख देता हूँ। उसका जो पोल का लाइट लगा कर देखता हूँ। ये लगा दिया हूँ, ग्राउंड पे कर दिया हूँ। ये जो है 3.3 वोल्ट का है, 8.5 कर रहा है। उसके बाद यह 12 वोल्ट का है, 15 वोल्ट आ रहा है। उसके बाद 24 वोल्ट 20.45 आ रहा है। उसके बाद ग्राउंड है, 5 वोल्ट की है, 4.89 आ रहा है। पावर सप्लाई भी सही है, थोड़ा थोड़ा वोल्टेज प्रॉब्लम है, इतना से भी चलेगा। इसको हम चला के देखते हैं, उसका भी लगा के देखता हूँ। अभी उसका सबसे करके लगा देता हूँ। लगाने के बाद इसको चेक करके देखता हूँ। अभी तो चालू हो गया, स्विच भी सब काम कर रहे हैं। तो उसका सिग्नल का प्रॉब्लम था, दोनों वोल्टेज का ही प्रॉब्लम था। जो 12 और 24 का दोनों वोल्टेज की प्रॉब्लम था, इसलिए सिग्नल नहीं आ रहा था। अभी तो सही हो गया है। आप भी इस तरह से रिपेयर कीजिए।